नमस्कार जी, आज हमारे बीच हैं हरिप्रिया जी उकुलाना से, जिनका ये बेटा है विहान 5.5 साल का, जिसको काफ़ी लंबे समय से खांसी जुकाम वगैरह रहता था और हर 10-15 दिन में इनको एंटीबायोटिक देनी ही पड़ती थी। ये हमारे वेदामृता में आए और अपना काफ़ी अच्छा इनका ट्रीटमेंट रहा और अब इन्हीं के मुँह से सुनते हैं, इन्हीं की ज़ुबानी। बिल्कुल। मेरे मम्मी पापा को आयुर्वेद पे थोड़ा ज़्यादा ट्रस्ट है, तो उन्होंने हमें सजेस्ट किया कि आप वेदामृता ही जाओ। अदरवाइज़ 15-20 डेज़ में ये एंटीबायोटिक्स ले रहा था, तो लास्ट में हमने यहीं पे आए और विदिन 1 मंथ के ट्रीटमेंट में बिल्कुल क्योर हो गया विहान। अब लास्ट 6-7 मंथ से मैंने इसको कोई एंटीबायोटिक नहीं दिया, बिल्कुल क्योर है ये। और तो आपको यहाँ के स्टाफ का बिहेवियर कैसा लगा? स्टाफ की सर्विसेज बहुत अच्छी थी, बहुत अच्छी थी। और हमारे दर्शकों को वेदामृता के बारे में क्या कहना चाहेंगे आप? बिल्कुल, एलोपैथी से पहले हमें आयुर्वेद में ज़रूर एक बार ट्राई करना चाहिए। मतलब अगर बीमारी आपकी स्टार्ट हो रही है तो वो आयुर्वेद क्योर कर सकता है बिल्कुल। तो जी, आयुर्वेद इज़ बेस्ट, धन्यवाद। वेदामृता इज़ बेस्ट। थैंक यू जी, धन्यवाद जी।